तो दोस्तों स्वागत है हमारी और एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी व्हाट्सएप की जो नोटिफिकेशन जब आता है उसका टोन का प्रॉब्लम का आज हम फिक्स करने वाले हैं, और वो जो नोटिफिकेशन आता है हमारे पास शो नहीं होता है उसी के बारे में आज का वीडियो है। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, और चैनल में नहीं हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन को ऑल कर देना, ताकि जब भी मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हुए चलते हैं हमारी मोबाइल स्क्रीन में। तो दोस्तों हम आ गए हमारी मोबाइल स्क्रीन में। मोबाइल स्क्रीन में आने के बाद व्हाट्सएप की एप्लीकेशन में आपको कुछ सेटिंग करना है। तो चलते हैं फटाफट ओपन कर लेते हैं हमारी व्हाट्सएप एप्लीकेशन को। जैसे हम व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं कुछ इस प्रकार की इंटरफेस आपके सामने शो हो जाती है। सिंपली आपको 3 डॉट में क्लिक करना है, उसके बाद आपको सेटिंग के में क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग के ऊपर क्लिक करोगी तो नोटिफिकेशन की एक ऑप्शन मिल जाती है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो इधर आपको नोटिफिकेशन टोन की एक ऑप्शन है, पहले वाला ऑप्शन, इसको आपको एनेबल करके रखना है। उसके बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाती है जो यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन, ये जो सेटिंग को इसको भी आपको ऐसे एनेबल करके रखना है। तो आपको ये जो चीज़ को भी आपको ऐसे एनेबल करके रखना है, मैं एनेबल करके रखता हूँ। तो दोस्तों आपको नीचे और एक ऑप्शन मिल जाती है जो यूज हाई प्रायोरिटी नोटिफिकेशन ग्रुप्स के अंदर, तो आपको इसको भी ऐसे एनेबल करके रखना है। तो ये जो 3 सेटिंग है, ये 3 सेटिंग को आपको ऐसे एनेबल करके रखना है। ये 3 सेटिंग को आप एनेबल करके रखोगे तो आपकी ये जो नोटिफिकेशन साउंड की जो प्रॉब्लम आपको सॉल्व हो जाएगी। तो ये हो गया नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम आपका इधर सॉल्व हो गया। इधर हम देखते हैं फिर आपकी जो नोटिफिकेशन जब आता है आपकी मोबाइल के ऊपर जो नोटिफिकेशन शो करता है, या आपकी व्हाट्सएप आइकन में जो नोटिफिकेशन शो करता है, वो चीज़ आपको कैसे सॉल्व होगा। तो दोस्तों मैं बैक कर लेता हूँ। पहले बैक करने के बाद आपको बताता हूँ कि क्या करना है। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको चले जाना है आपकी मोबाइल की सेटिंग में। तो जैसे आप आपकी मोबाइल की सेटिंग में चले जाते हो तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको ऐप मैनेजमेंट की एक ऑप्शन आपको मिल जाती है। तो सिंपली क्या करना है, ऐप मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ऐप लिस्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऐप लिस्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी मोबाइल की जितनी सारी एप्लीकेशन आपके सामने इधर शो हो जाती है। तो सिंपली आपको इधर क्या करना है, आपको आपकी व्हाट्सएप को इधर ढूंढ लेना है। क्या करना है, सर्चिंग बार में आपको लिखना है व्हाट्सएप। जैसे आप व्हाट्सएप लिखोगे तो आपकी व्हाट्सएप एप्लीकेशन आपके सामने शो हो जाती है। सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार की इंटरफेस आपके सामने शो हो जाती है। तो आपको क्या करना है, मैनेज जो इन्फॉर्मेशन एक ऑप्शन मिल जाएगी, सिंपली आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप मैनेज इन्फॉर्मेशन के ऊपर क्लिक करते हो तो कुछ इस प्रकार की इंटरफेस आपके सामने शो हो जाती है। अलाउ इन्फॉर्मेशन जो है इसको आपको अलाउ करके रखना है। जो ये वाले सेटिंग को आपको ऐसे एनेबल करके रखना है। ये वाले ऑप्शन एनेबल नहीं होगा तो आपकी नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो आपको नीचे ऐसे कुछ लोगो दिखाई दे रहा होगा। जो पहले वाले जो है उसको आपको पहले वाले को सिलेक्ट कर लेना है। पहले वाले को सिलेक्ट करने के बाद ही आपका जो आइकन में जो नंबरिंग शो होता है, कितनी SMS आई है, और नीचे जितनी भी सेटिंग्स होगा आपको ऐसे एनेबल करके रखना है। किसी को डिसेबल नहीं करना है, इसको कोई भी चीज़ को आपको इधर से छेड़खानी नहीं करना है। तो आपको ये जो चीज़ हो जाती है, जो इसको ये जो नोटिफिकेशन को एनेबल करने से आपको क्या होता है, आपकी जो मोबाइल व्हाट्सएप में जब भी नोटिफिकेशन आता है तो आपको शो हो जाता है। तो ये होगा एक तरीका। मैं और एक तरीका आपको बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, मैं बैक चले जाता हूँ, पहले बैक करके आपको दिखाता हूँ। तो मैं बैक आ गया। तो आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन को क्या करना है, लॉन्ग प्रेस करना है, दबा के 1 सेकंड लॉन्ग प्रेस करना है। कुछ इस प्रकार की इंटरफेस आ जाएगी। आपको ऐप इन्फो में चले जाना है। जैसे आप ऐप इन्फो में चले जाओगे तो आपको ऐसे आपकी सेटिंग आपके सामने शो हो जाएगी। तो आपका ये 2 तरीके मैंने बता दिया आपको कैसे आपकी जो प्रॉब्लम को आपको कैसे फिक्स करना है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना, और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन को ऑल कर देना, ताकि मैं जब भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम।